Hello everyone, welcome to a new episode of the Bharatvata podcast. Today's Bharatvata episode is being brought to you in association with a leading Telugu media outlet and with Swaraj, India's leading digital magazine. My name is Ashish Chandorkar and I will be your host today. Today's episode is very special. We talk about the Hyderabad Liberation Day, and to discuss the subject, we have with us Shri G. Kishan Reddy, Minister of State, Home Affairs, Government of India. Welcome to our podcast, Kishanji, and thank you for taking time out from your hectic schedule. Thank you, sir. Before we start a discussion, let me give a brief overview of Kishanji's career. He started in politics as a youth leader. He was the Bharatiya Janata Yuva Morcha president between 2002 and 2005. Kishanji served three terms as MLA in the erstwhile Andhra Pradesh Assembly and then later in the Telangana Assembly. He was a floor leader for the BJP in the assembly and the president of the party in the erstwhile Andhra Pradesh state as well. Kishanji contested and won the Secunderabad Lok Sabha seat in 2019. And since then, he has been in the Home Ministry. Kishanji has also written very passionately about Hyderabad Liberation Day. And today, we will discuss what his thoughts are and what his thoughts are. And we will talk about गृह मंत्रालय से जुड़े कुछ विषयों पर भी किशन जी से बात करेंगे। किशन जी, आपने बहुत लिखा है हैदराबाद लिबरेशन डे के बारे में। What does this day mean to you? आपके लिए क्या महत्व रखता है ये दिन? This Hyderabad Liberation Day is hugely important for the people of Telangana. Telangana के जनता के लिए बहुत प्रमुख विषय है। All through India got independence 1947 अगस्त 15 इवन आप तेलंगाना में जाइए कोई नौजवान से आपको आजाद कब मिला इंडिपेंडेंस कब मिला अगर आप प्रश्न किए तो तुरंत जवाब देंगे 15th अगस्त 1947 ऐसा बोले मगर वो वास्तविकता नहीं देश भर में 15th अगस्त 1947 में आजाद मिला मिठाई बांट रहा था तिरंगा झंडा उड़ाते थे स्वतंत्र के सेनाने को जयकार करते थे भारत माता को जयकार करते थे मगर वही समय हैदराबाद में डिक्टेटर निजाम के रूल में रजाकर के राज्य में गांव में हिंदुओं के ऊपर महिलाओं के ऊपर अत्याचार होता था हजारों लोगों को मार दिए लूटे रेप किए ये वही समय पे एक रक्त प्रवाह तेलंगाना में जब पूरा हैदराबाद दक्कन बोलते थे निजाम का राज बोलते थे कुछ जिला महाराष्ट्र में कुछ जिला कर्नाटक है जो बच्चों अभी तेलंगाना है वो समय पे निजाम राज में होता था फाइनली ब्रिटिश के राज के देश के अंदर आजाद मिला मगर तेलंगाना में हैदराबाद के दक्कन में 1 year 3 months रियली गॉट दिस फ्रीडम It was only on September 17, 1948 that Hyderabad is merged with the Indian Union. It is the like a second independence for Telangana people, first from British and then from tyrannically ruled by Nizam Usman Ali Khan. Unka ek Qasim Rizvi jo रजाकार का सेना था वो तो बहुत अत्याचार किया वो समय पे उनके खिलाफ स्वामी रमानंद तीर्था इवन पीवी नरसिम्हा राव कोमरम भीम ट्राइबल लीडर जैसे हजारों लोग आर्य समाज के नेतृत्व में हिंदू सभा के नेतृत्व में कुछ अदर ऑर्गेनाइजेशंस के नेतृत्व में इवन कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में संघर्ष चलाए संघर्ष के बाद हमारे को आजाद मिला दिस इज द पीपुल्स मूवमेंट स्वामी रामानंद तीर्थ हैड लीड ए पीपुल्स मूवमेंट अगेंस्ट द निजाम टेरिटरी इंक्लूडेड नॉट जस्ट प्रेजेंट तेलंगाना बट आल्सो पार्ट्स ऑफ द मराठवाड़ा टुडे महाराष्ट्र स्टेट सम पार्ट्स ऑफ द व्हाट टुडे इज कर्नाटका सो दिस डे इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर People living in Telangana region. Only when Operation Polo was launched under the guidance of
India's first home minister, not only guidance, almost is a leading the entire situation. Now, Home Minister Sardar Vallabhbhai Patel is a government of India, ensured that there was no balkanization of our independent nation. Personally, I feel that this is a critical day. Without Sardar Patel's role, India could not have been different from what is today. That's why simultaneously I can say one thing: 17 September today, this year, very special day, because our honorable Prime Minister's birthday also this September 17. Sardar Vallabhbhai Patel liberalized Telangana from Nizam September 17. He is from Gujarat. Now, Narendra Modi ji birthday also September 17. He is from Gujarat. Thank you, Kishan ji, for the opening remarks. आपने जैसा बताया कि महाराष्ट्र में भी लोग इस दिन को मनाते हैं. मैंने एक्चुअली देखा था पिछले साल या उसके पिछले साल जो जब महाराष्ट्र के जो चीफ मिनिस्टर थे श्री देवेंद्र फडणवीस, उन्होंने भी इसके बारे में ट्विटर पे पोस्ट डाला था कि कैसे उन्होंने उसको मराठवाड़ा लिबरेशन डे कहा था, क्योंकि वहां के लोग भी चाहते हैं कि उसको उस दिन के हिसाब से मनाते हैं. सो वेरी वेरी गुड पॉइंट सर. बट ऐसा क्यों है कि आज की जो गवर्नमेंट है राज्य में वो इस दिन को नहीं मनाती? What is the reason why we don't celebrate it in a big way today in the state, in Telangana? Both durbhagya. Unfortunately, even in the matters of history, real history and the real achievement of the Indian people, we see in political angle today. It is difficult to believe that the party which came to power in the state of Telangana and the promise of regional prides refuses to celebrate a great day of Telangana. Before, there is a Congress government. They are also not celebrated the September 17. Before, Telugu Desam Party also not celebrated, because this is purely under the pressure of their alliance, All India Majlis Ittehadul Muslimin, the Razakars army of the Nizam, which is suppressed a people's battle for freedom, needs to be called out of her brutality. But instead of All India Majlis Ittehadul Muslimin, who holds the political legacy of the Nizam, his army is today and ally of this is TRS party leadership, current government in Telangana. I told you, same system Congress party, Telugu Desam party also followed. Under their pressure, the government refuses to celebrate this day. This mixing of modern politics with a very important part of our history is shameful and unfortunate, because Asaduddin Owaisi is a present MLA MP from Hyderabad. His father Sultan Salahuddin Owaisi, after Razakar Qasim Razvi, he leaded under his leadership All India Majlis Ittehadul Muslimin. Is a second name of the Razakars. Is pressurizing political party, blackmailing political parties, ruling parties, and suppressing truth that Telangana got independence 1947 September 17, 48 September 17. Kishan ji, Rajya Sarkar kuch din ko nahi manati hai. But we also don't read about it in the history book so much. In fact, maine aapke articles padhe the pichle kuch 2-3 varshon mein. उससे मुझे पता पड़ा कि इस दिन का क्या सिग्निफिकेंस था. बट वी डोंट गेट टू रीड अबाउट इट इन टू मच इन हिस्ट्री बुक्स. वी हैव टू डिपेंड ऑन सोशल मीडिया. व्हाट आर योर व्यूज अराउंड दिस टॉपिक? वी स्टार्टेड लास्ट 4-5 इयर्स 6 इयर्स दिस इश्यू. वी आर रेजिंग
Congress regime also, Rajasekhar Reddy time also, Chandrababu Naidu time also we started. In recent days, every news channel, every newspaper, every political party, they are celebrating because of BJP. Because we created a people's movement in Telangana. But government officially, even TRS party, they will organize in their party offices. Congress party will organize their party offices. TDP organize their independent day celebrations of Telangana in their political party offices. But not government, they are saying. Because Majlis party. This is a common issue. It is not it. Historically, we have never learned about the real heroes of Indian history in many levels. Why just the Hyderabad Liberation Day? Even grand empire like Vijayanagara Empire is not talked about the much when we discuss history. Everywhere, our history is not coming to latest young men, women, young and women. Marxist influence is in our country, you know everybody. Our history is writing has been very extensive and debilitating. Over the years, things are changing. Today, due to social media, last 3-4 years, we are doing lot of work in Telangana about the September 17th Liberation Day. So Kishanji, aapka Telangana Rajya ke vishay mein kya vision hai? What is your vision for the state and the years to come? Telangana hamare liye बहुत गर्व की विषय है क्योंकि तेलंगाना स्टेट बनाने में भारतीय जनता पार्टी का रोल बहुत इम्पॉर्टेंट है. आदरणीय अडवाणी जी, सुषमा स्वराज जी, राजनाथ सिंह जी के नेतृत्व में दिल्ली में भी हम बहुत बड़ा लड़ाई किया है. तेलंगाना में जब मैं अध्यक्षता जॉइंट एक्शन कमिटी में मिलके बहुत बड़ा आंदोलन किया है. मैं तेलंगाना पोर यात्रा के नाम पर तेलंगाना पूरा घुमा था. हर गांव में गए थे. लगभग 350 पब्लिक मीटिंग्स है. एड्रेस्ड लॉ लगभग 30 डेज. वैसा बहुत बड़ा आंदोलन किया है हमारा पार्टी कार्यकर्ता और हमारा स्टूडेंट्स विंग्स, यूथ विंग, महिला विंग. बहुत सालों भर हम इसका आंदोलन चलाए. बिकॉज ऑफ बीजेपी इन पार्लियामेंट अंडर लीडरशिप ऑफ दी सुषमा स्वराज जी, फाइनली विद प्रेशर ऑफ बीजेपी, मनमोहन सिंह जी ने, सोनिया गांधी जी ने तेलंगाना देना पड़ा. तेलंगाना का बिल लाना पड़ा. बीजेपी के समर्थन से तेलंगाना का बिल पार्लियामेंट में पास हो गए. दैट्स व्हाई हैदराबाद जब हैदराबाद राजधानी से तेलंगाना सेपरेट बनाया. हमारे लिए तेलंगाना एक आने वाले दिन में एक विकास का रास्ते पे चलाना चाहते हैं, एक डेवलपमेंट करना चाहते हैं. हमारा पार्टी और पार्टी कैडर के मन में भी इसका एक कमिटमेंट के साथ तेलंगाना कोई परिवार के बीच में आज है. दो परिवार आज तेलंगाना का बंदी बनाया. एक परिवार ओवैसी परिवार, दूसरा परिवार कल्लोकुंटला परिवार. ओवैसी असदुद्दीन ओवैसी के परिवार, कल्लोकुंटला चंद्रशेखर राव के परिवार, दोनों परिवार मिलकर आज तेलंगाना को दबाना चाहते हैं. तेलंगाना का एक फैमिली रूल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाना चाहते हैं. इसलिए दोनों परिवार आज तेलंगाना को रूल कर रहे, उसको तोड़ना चाहते हैं. हम तेलंगाना को विकास के रास्ते में ले जाना चाहते हैं. What we need is concerned efforts to grow the state, not just with Hyderabad as the important, but also take development to the other parts of the state. What we need to concern efforts to grow the state, not just with Hyderabad and important. People should be able to get modern technology. Telangana is a backward area. Hyderabad is a developed city, but remaining Telangana, there is no proper infrastructure.
There is no proper employment generation. There is no industry. There is no proper healthcare facilities. That's why there is no proper logistic. That's why we are going to concentrate Hyderabad and as well as remaining Telangana also for development. The possibilities are endless in Telangana. There is a lot of natural resources in Telangana. Need to focus that this holistically rules and government skill development, and industrial growth, employment generation. We want to focus in our area. Definitely, I feel coming days, Telangana will grow faster than other states. It needs to big vision for the next 2 or 3 decades. Right. किशन जी, आपने सरदार पटेल के रोल के बारे में बात की, कैसे ऑपरेशन पोलो की वजह से हैदराबाद राज्य भारत गणतंत्र में शामिल हुआ. व्हाट आर योर व्यूज अबाउट सरदार पटेल सर? व्हाट हाउ डू यू सी हिज कंट्रीब्यूशन इन यूनिफाइंग इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस? सरदार पटेल एक व्यक्ति नहीं था, एक बड़ा वो शक्ति था, एक विजनरी था, एक कमिटमेंट, ट्रूली नेशनलिस्ट पर्सनालिटी है वो. इज ए आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया. विथ हिज एफर्ट्स वी कुड ब्रिंग इंडिया टुगेदर अक्रॉस द मोर देन 500 प्रिंसली स्टेट्स. इन हैदराबाद ऑपरेशन पोलो वॉज ए क्रिटिकल. ऑल थ्रू पीपल ऑफ हैदराबाद स्टेट वेर बैटलिंग द टायरेंसी ऑफ निजाम. It was not only possible because of Sardar Vallabhbhai Patel people to take on the razakars, but with Sardar Patel leading the police action for 5 days, the Nizam had to surrender. There is no option for him. I am sure Telangana ko charon taraf se Bharat ke sena gher liya hai. वार चला है, बहुत निजाम का सेना न्यूट्रलाइज किया है. उसके बाद सरदार पटेल ने वर्तमान भिजाया, मैं सरेंडर होना चाहता हूं, ये वार नहीं चाहता हूं. पहला वो तो यूनाइटेड नेशंस को अपील किया है, उसके बाद पाकिस्तान को भय किया है, मैं पाकिस्तान का अंडर काम करना चाहता हूं बोल के पाकिस्तान से बात किया. फाइनली यूनाइटेड नेशंस में जाकर हमारा इंडिपेंडेंट राज है ये वार करके कब्जा करना चाहते हैं, ऐसा भी कंप्लीट किया है. फाइनली सरदार वल्लभभाई पटेल नेहरू बात भी नया सुनते हुए मिलिट्री एक्शन फॉलो के नाम पर घोषणा किया है. आई एम श्योर वी आर ऑल रिमेम्बर द पिक्चर ऑफ सरदार पटेल स्टैंडिंग एट द हैदराबाद एयरपोर्ट विथ द हिज हेड हेल्ड हाई एंड निजाम रिसीविंग हिम विथ ए सेंस ऑफ गिल्टी एंड डिफीट. Sardar Patel appears so calm and humble even in the picture. You see that picture, that is the picture in every Telangana people house should be, that picture should appear in future. Indian unification with humility and keeping doors open for real integration. He did not humiliate anyone. Sardar Patel is a great personality. To me, he is a big inspiration. Honorable Prime Minister Narendra Modi ji and Honorable Home Minister Amit Shah ji have revived the memories of Sardar Patel in India. Sardar Patel ke jo ideas tha, jo rasta tha, wo rasta ke upar आज नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, अमित शाह जी के नेतृत्व में भारत सरकार चल रही है. ये प्राइड का विषय है. यू नो गुजरात में जब आदरणीय नरेंद्र मोदी जी मुख्यमंत्री था, एक स्टैच्यू ऑफ यूनिटी इसके नाम पर देश भर में लोगों को जोड़ने के लिए प्रयास किया. देश भर से, गांव गांव से, घर घर से पुराने स्टील एकत्रित किया है, मट्टी भी एकत्रित किया है, एक अनेक पुण्य स्थानों से भी मट्टी एकत्रित कर वो आज स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनाने में सफल हुआ है.
आज सरदार पटेल जी का रियल जो थिंकिंग था, रियल रास्ता था, रियल विजन था, आज नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हम इसको फॉलो कर रहे हैं। ये सरदार पटेल दैट टाइम में ही मे कांग्रेस, वी आर नॉट बॉदर, बट हिज आइडियाज, हिज लीडरशिप, हिज करेज, हिज डायनामिज्म, हिज नेशनलिज्म, फॉर अस इज इंस्पिरेशन। सरदार पटेल वॉज ए ग्रेट मैन। राइट किशन जी, किशन जी हम गृह मंत्रालय के बारे में बात करते हैं। व्हाट डू यू थिंक हैव बीन द अचीवमेंट्स ऑफ द होम मिनिस्ट्री इन द लास्ट वन ईयर? बहुत बड़ा इवेंटफुल सा साल रहा है, बहुत सारी चीजें हुई हैं। वी वुड लव टू हियर फ्रॉम यू। मेरे लिए बहुत सौभाग्य का विषय है। रियली आई थैंकफुल टू द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी एंड ऑनरेबल होम मिनिस्टर अमित शाह जी फॉर द अपॉर्चुनिटी गिवन टू मी। Sitting in the office of ministry, which was once chaired by Sardar Patel, is a humbling experience. पहला जो मैं मंत्री बनने के बाद जो रूम मेरे को अलॉटमेंट किया है, उस रूम में मैं पहला सरदार पटेल जी का छोटा सा चैट स्टैच्यू इंस्टॉल किया। आप कभी भी आके देख सकते हैं। पहला काम वो काम किया मैं सरदार पटेल, क्योंकि वो नॉर्थ ब्लॉक देखे तो सरदार पटेल याद आते हैं, होम मिनिस्ट्री बोले तो सरदार पटेल याद आते हैं, लाल कृष्ण अडवाणी और सरदार पटेल, अभी अमित शाह, ये तीनों होम मिनिस्टर के नाते ने जैसा काम किया है, देश के हित के लिए काम किया है। देश को आपको एक साल में जो हम अचीवमेंट किया है नरेंद्र मोदी जी के मार्गदर्शन में, अमित शाह जी के नेतृत्व में, हमारा होम मिनिस्ट्री में जो काम किया है 70 साल में जो जितने भी जनता का डिमांड्स है, एक साल में हम फुलफिल करने के लिए प्रयास किया। अभी मैं जब राजनीति में आया था, पहला मेरा नारा था कश्मीर हिंदुस्तान का नहीं किसी के बाप का, वो नारा हम देते थे। जब मैं 10th क्लास में पढ़ता था, जब से मैं नारा देता था, वो नारा आज सफल हो गया, कश्मीर हिंदुस्तान का नहीं किसी के बाप का। अभी ये डॉक्टर बाबा साहब का अंबेडकर का कॉन्स्टिट्यूशन में वन नेशन वन कॉन्स्टिट्यूशन वन कंट्री वन फ्लैग आज भारत में एक साल के अंदर होम मिनिस्ट्री के द्वारा इंप्लीमेंटेशन किया है। इफ यू कैन अचीव ओनली ए फ्रैक्शन ऑफ हिज विजन एंड हिज वर्क, आई फील सेटिस्फाइड फॉर माई होल लाइफ आई थिंक, बिकॉज आई एम ए ऑर्डिनरी वर्कर, नारा देने वाले वर्कर, दीवार पे लिखने वाले वर्कर, पार्टी के आदेश पालन करने वाले वर्कर, ऐसी एक साधारण कार्यकर्ता होम मिनिस्ट्री में बैठकर आज आर्टिकल 370 के बारे में चर्चा करके पार्लियामेंट में पास होता है, मेरे लिए ज्यादा नहीं। आज जो पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से, दूसरे अलग अलग देशों से जो लोग आए हैं, जो हिंदू हैं, जो मजहब के नाम पर, रिलीजियस के नाम पर जो लोग उधर से भागना पड़ा, वो देश छोड़ना पड़ा, भारत आना पड़ा, वैसे लोगों को सिटीजनशिप देने का जो सपना था, वो सपना भी हम साकार इस साल के अंदर किया है। वो भी हम मेरे लिए भी बहुत सौभाग्य है। त्रिपल तलाक एक्ट हो, जो होम मिनिस्टर का राम जन्मभूमि का समस्या हल करने में जो योगदान होम मिनिस्ट्री की तरफ से जो दिया है, अभी जो ट्रस्ट बना है, वो भी हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। इसलिए मैं चाहता हूं जो एक साल के अंदर, इस एक साल में 6 साल तो ऐसे ही कोविड में गया, पहला 6 साल ही, अब 6 महीने, इस एक साल में 6 महीने तो जो कोविड में गया, पहला फर्स्ट 6 मंथ्स हम बहुत अच्छे काम करने के लिए प्रयास किया आदरणीय अमित शाह जी के नेतृत्व में, आदरणीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में जो किया है, आज सब लोगों को वही दिखता है। होम मिनिस्ट्री इज अ फोर फ्रंट। लास्ट वन ईयर कोविड आया, कोविड में भी हमारा होम मिनिस्ट्री नोडल एजेंसी बनकर देश भर में काम किया है। जो डिजास्टर मैनेजमेंट कैंप के अंदर जितने भी गाइडलाइंस देते थे, जितने भी देश भर में चीफ मिनिस्टर से बात करना,
डीजीपीओ से बात करना, चीफ सेक्रेटरी से बात करना, अलग अलग डिपार्टमेंट्स का बात करना सेंट्रल सरकार का, वही हमारा काम था। एक कोविड कंट्रोल रूम का हमारा होम मिनिस्ट्री में बोलना, पूरे देश भर का लोगों का जो भी समस्या है समस्या हल करते हुए अलग अलग काम करना। ये साल ऐसे निकल गया, देश का एक अच्छे काम किया है और बुरा तरह में भी, बुरा समय में भी होम मिनिस्ट्री ने बहुत एक्टिव बनकर काम किया है। ये हमारे लिए बहुत सौभाग्य है, अच्छे काम किया है ऐसा हम समझते हैं। पर आप लोग मार्क्स देना चाहिए, जितना अच्छा काम किया है आप देना चाहिए, आप लोग सोचना चाहिए। Right, Kishan ji. No, absolutely. As you rightly said, a lot has been achieved in 1 year. A lot of work. I can see that, as you said, Home Ministry has done a lot of strong work in the last 1 year. Sir, ek aakhri sawal, ye interview khatam karne ke pehle, what is your message on the Hyderabad Liberation Day to the people of the state? What do you expect them to do? Kya aap unke liye sandesh dena chahenge? Yehi hai. इस लिबरेशन डे के अंदर जितना सपना लेकर हम तेलंगाना के लिए लड़े हैं, जो इवन जो चीफ मिनिस्टर है, चीफ मिनिस्टर भी सितंबर 17 के विषय पर बोले थे, ये कांग्रेस के राज में तेलंगाना जनता को लिबरेशन डे करने का अधिकार भी नहीं है क्या? वो कांग्रेस वाले, वो एमएलए, आप बाहर आइए, ये सरकार को गिराइए, बाहर आकर तेलंगाना के लिए लड़िए। हमारा तेलंगाना आने के बाद हम अच्छे तरह से सरकार की तरफ से, जैसा 15 अगस्त का इंडिपेंडेंस डे, 26 जनवरी जैसा रिपब्लिक डे बनाते हैं, वैसा ही तीसरा फंक्शन जो सितंबर 17 का एक तेलंगाना का राष्ट्र फेस्टिवल के जैसे हम बनाएंगे, ऐसा वो इलेक्शन के में भाषण दिया है। सीधा सबका आने के बाद वो मजलिस पार्टी से मिलकर फैमिली रूल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का बनाकर आज राज कर रहे हैं, सत्ता नहीं कर रहे, राज कर रहे हैं। इसलिए मैं तेलंगाना जनता से यही अनुरोध करना चाहता हूं, हम लगभग 1500 लोग सैक्रिफाइस किया है तेलंगाना आंदोलन में, सुसाइड्स किया है, ट्रेन के ऊपर नीचे गए, चिट्ठी लगाकर नीचे गिर के मर गए, पाइजन लेके मर गए, चिट्ठी कर फांसी लेके मर गए, डेमोस्ट्रेशन में रोडों के ऊपर, टीवी के ऊपर, सेक्रेटरियट के सामने, यूनिवर्सिटीज के बीच में, हजारों लोगों के बीच में पेट्रोल डालकर जय तेलंगाना बोलते हुए जान दिया है, कुर्बानी दिया है। वैसे कुर्बानी किसके लिए दिया है? वो वैसे परिवार सत्ता में बिठाने के लिए कुर्बानी दिया है, कलोपुटला परिवार को सत्ता में बिठाने के लिए परिवार दिया है, ये परिवारों के लिए सत्ता नहीं दिया है, तेलंगाना का प्राइड देश के सामने बनाने के लिए वो कुर्बानी दिया है। ये इसको अचीव करना हमारा फर्ज बनता है, इसलिए मैं सभी तेलंगाना जनता से अनुरोध करना चाहता हूं, जो वादा किया है, जो रास्ते में सरकार चला रहे तेलंगाना में, इसी विषय पर आप सब लोग सोचना चाहिए। जो कुर्बानी हमारे तेलंगाना के जो एजुटेशन में जो नौजवान कुर्बानी दिया है, याद करिए वो कुर्बानी को, कुर्बानी क्यों देना पड़ा? कुर्बानी आने के बाद सत्ता में कौन बैठा है, कौन सा परिवार राज चला रहे, कौन सा रास्ते पे चला रहे? सिर्फ वोट बैंक राजनीति पर जो तेलंगाना के खिलाफ भाषण दिला है, तेलंगाना के खिलाफ जो काम चला है, वो तो उस मजलिस पार्टी से मिला है। इसीलिए मैं आप सब लोगों से तेलंगाना, आपके द्वारा तेलंगाना जनता से अनुरोध करना चाहता हूं, आप सैक्रिफाइसेस, जो नौजवान सैक्रिफाइस किया है, जो तेलंगाना एक रियल डेमोक्रेटिक तेलंगाना होना चाहिए, डेवलपिंग तेलंगाना होना चाहिए, रोजगार देने वाले तेलंगाना होना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने वाले तेलंगाना होना चाहिए, ये तेलंगाना जनता का एक विश्वास बनाने वाले तेलंगाना होना चाहिए। ये तेलंगाना के लिए आप सब लोग आने वाले दिन में सोचना चाहिए, अच्छे रास्ते पे चलना चाहिए। ये तेलंगाना का सितंबर 17 को सभी घरों के ऊपर, मैं यही बोलना चाहता हूँ, सरकार अगर फंक्शन नहीं कर रहे, सभी घरों के ऊपर नेशनल फ्लैग को होस्ट करिए, सभी नेशनल फ्लैग सभी घर के ऊपर दिखना चाहिए,
सभी लोग सरदार पटेल को याद दिलाना चाहिए, सभी लोग कोमरम भीम को याद दिलाना चाहिए, सभी लोग पीवी नरसिंह राव जैसे फ्रीडम फाइटर्स को याद करना चाहिए। यही समय मैं जितने भी रजाकारों के खिलाफ जो बलिदान किया है सभी लोगों को याद करिए, सरदार पटेल को याद करिए, घरों के ऊपर अपना नेशनल फ्लैग को लाया रखिए। वैसे ही आने वाले दिन में ये सरकार के खिलाफ जो भी सितंबर 17th फेस्टिवल के खिलाफ जो भी बात करते हैं मजलिस पार्टी हो टीआरएस पार्टी हो, वैसे लोगों को सबक सिखाने के लिए आगे आए चाहिए। यही मैं मैसेज तेलंगाना जनता के लिए देना चाहता हूँ। थैंक यू किशन जी, दिस वॉज अ वेरी इंटरेस्टिंग एपिसोड। आपने बहुत सफाई से बात की और बहुत साफ शब्दों में अपनी बात को रखा। वी आर ग्रेटफुल दैट यू स्पोक टू भारत वार्ता। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम किशन जी। थैंक यू वेरी मच। Thank you for tuning in. This podcast was brought to you by the team at Bharat Varta. If you liked this podcast, then don't forget to share, subscribe and rate us on your favorite platforms. We're available on Anchor, Apple, Google, Spotify, Stitcher, Breaker, YouTube and a host of other platforms. We started Bharat Varta to facilitate long-form discussions on politics, policy and culture. We don't necessarily endorse anything that was said in this episode. If you do wish to offer us any feedback on the content or anything else, do reach out to us on social media or get in touch with us on our website, www.bharatvarta.in. The links are in the description below. Thanks again for tuning in. Until next time, stay safe, take care, and Jai Hind.